સુરત શહેરના ભાવિક ભક્તોને ભગવાન જગન્નાથ રથયાત્રામાં જોડાવાનું ભાવભર્યું આમંત્રણ આપવામાં આવ્યું ભગવાન જગન્નાથ રથયાત્રા સત્યાવીસ જૂન શુક્રવાર સુરત રેલવે સ્ટેશનથી ત્રણ વાગે નીકળશે રથયાત્રામાં હજારો ભાવિક ભક્તો જોડાશે રથયાત્રા દરમિયાન ગુંદી અને હલવાનો પ્રસાદ ભક્તોને વિતરણ કરવામાં આવશે ભગવાન જગન્નાથ બળદેવજી અને સુભદ્રા સાથે રથમાં બિરાજમાન થશે ભગવાન જગન્નાથ નગર યાત્રા ફરી સુરતમાં ભાવિક ભક્તોને દર્શન આપશે રથયાત્રા દરમિયાન સુરત પોલીસ કમિશનર અને કલેક્ટર દ્વારા પહેલી આરતી ઉતારી સુરત પોલીસ સુસ્ત બંદોબસ્ત વચ્ચે રથયાત્રા કાઢવામાં આવશે રથયાત્રા સુરત શહેરના રેલવે સ્ટેશનથી ટેક્સટાઇલ માર્કેટ ઉધના દરવાજા મજુરા ગેટ સરદારપુર અડાજર રોડ થઈ જહાંગીપુરા ઇસ્કોન મંદિર ખાતે રથયાત્રા પૂર્ણ થશે जहांगीरपुरा हजारों भाविक भक्तों आयोजन न्यूज़ सूरत।, सूरत से बोल रहा हूँ आगामी सत्ताईस जून शुक्रवार शाम को तीन बजे सूरत रेलवे स्टेशन से इस्कॉन मंदिर की तरफ से भव्य श्री जगन्नाथ तो यात्रा निकलेगा स्टेशन से निकल करके रिंग रोड होते हुए आठवा गेट गुजरात गैस सर्कल और ऋषभ टावर रोड होते हुए रात को दस बजे स्कन मंदिर जहांगीरपुरा में रथ यात्रा समाप्त होगा वृंदावन से भव्य ड्रेस बन के आ चुका है इसका ढाई लाख रुपया है और इसको एक महीना लगा है पचास कारीगर इसको बनाए हैं और प्योर सील के ऊपर जरी का काम किया गया है और रास्ते में प्रसाद और पानी का व्यवस्था की गई है तो वासियों निवेदन करते हैं आप लोग शुक्रवार शाम को तीन बजे सूरत रेलवे स्टेशन से निकल करके जहांगीरपुर आकन मंदिर के अंदर जहां भी आपको समय सुविधा मिलेगा आप लोग अवश्य पधारे दर्शन कीजिए प्रसाद लीजिए आपका जीवन को धन्य बनाइए देखिए हम लोग पांच लाख पैकेट बूंदी का दाना बनाए हैं दो ट्रक फ्रूट्स का रहेगा और दो ट्रक पानी का रहेगा पैकेट तो इसलिए कोई भी प्रकार की कोई कमी नहीं होगा जितने लोग होंगे दर्शन करने आएंगे सबके लिए प्रसाद का व्यवस्था है और उसी दिन सवेरे भी पांच हजार लोगों का प्रसाद है रात को भी पंद्रह हजार लोगों का प्रसाद है इसलिए प्रसाद का कोई कमी नहीं है वासियों को इसलिए निवेदन करते हैं आप लोग आइए दर्शन कीजिए प्रसाद लीजिए और आपका जीवन का धन्य बनाइए